हेलो गाइस, मेरा नाम है आदित्य। आप देख रहे हैं हीरो टेक के यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले दोस्तों कि अगर आपके मोबाइल में कोई भी एडियो वीडियो प्ले नहीं होता है, प्ले होता है तो उसका साउंड जो है वो नहीं आता है दोस्तों। इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले दोस्तों कि आपका जो एडियो है वो प्ले होता है तो साउंड नहीं आता है, या वीडियो है तो वो प्ले होता है तो साउंड नहीं आता है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों, ये क्यों होता है और मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। आपके मोबाइल में लिखता है टर्न ऑफ ऑल साउंड दोस्तों, ये लिखता ही होगा टर्न ऑफ ऑल साउंड। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ देख लीजिए दोस्तों, टर्न ऑफ म्यूट ऑल साउंड लिख रहा है दोस्तों। हमें टर्न ऑफ म्यूट ऑल साउंड को बंद करना है। तो दोस्तों एक सेटिंग में आपको जाना पड़ेगा, वहाँ से उसको बंद करना पड़ेगा दोस्तों। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, चलते अपने वीडियो में। हमें जाना पड़ेगा दोस्तों सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे एसिबिलिटी दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। एसिबिलिटी का ऑप्शन है दोस्तों, थर्ड ऑप्शन एसिबिलिटी। दोस्तों आपको एसिबिलिटी आपके सर्च बार में आपको सर्च करना है। एसिबिलिटी मेरे फ़ोन में शो कर रहा है दोस्तों, आपको सर्च करना है। तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आपको सर्च करके करिएगा अगर आपके फ़ोन में शो नहीं करता होगा तो हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हियरिंग है सर दोस्तों। तो दोस्तों इस मैं दिखा देता हूँ दोस्तों, हियरिंग है दोस्तों। तो मैं इसे ये दोस्तों ये देख लीजिए हियरिंग, मैं हियरिंग पे क्लिक करता हूँ दोस्तों। क्लिक करने के बाद दोस्तों म्यूट ऑल साउंड दोस्तों, ये क्या होता है किसी किसी के मोबाइल में डायरेक्ट म्यूट ऑल साउंड ही आता है। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, अगर आपका नहीं आ रहा है, हियरिंग नहीं आ रहा है तो नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, म्यूट ऑल साउंड आएगा, उसे बंद कर दीजिएगा दोस्तों। तो मैं इसे बंद कर देता हूँ। बंद करने के बाद दोस्तों क्या होता है ये देखिए, मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। देख लीजिए ये फिर से चालू हो चुका है। तो उम्मीद है मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में।